गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एंड एंजॉइंग लर्निंग विद द हेल्प ऑफ योर पेरेंट्स एंड टीचर्स थ्रू वर्चुअल क्लासेस. स्टूडेंट्स, इन आवर प्रीवियस क्लास वी हैव लर्नड कॉमन एंड प्रॉपर नाउन्स. आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड द कंसेप्ट. सो लेट अस रिवाइज. See, this is a newspaper. Here we have to underline the common and circle the proper nouns. Read the heading, beta. The heading is Yoga Kumbh saw participants from 85 nations. Now see, in this heading, Kumbh is a proper noun and we have to circle it. इसको सर्कल कर देंगे. एंड पार्टिसिपेंट्स एंड नेशंस आर कॉमन नाउन्स, सो अंडरलाइन देम. लाइक दिस यू कैन डू द एक्टिविटी विद अ मैगजीन और योर स्टोरी बुक्स. जो भी बेटा आपके पास घर में अवेलेबल है, अगर मैगजीन है तो मैगजीन, अगर स्टोरी बुक है तो स्टोरी बुक, अगर आपके पास कोई न्यूज़पेपर है तो आप न्यूज़पेपर से इस एक्टिविटी को कर सकते हैं. ठीक है? ओके. Let's learn about abstract nouns. It was a hot, sweaty summer day. Thud, Balu and Jojo decided to go to the pond where Hop lives and have a cool, cool swim. While they are relaxing in the pond, Thud says he wants to play a game. He will write out sentences using special words. And the others have to guess which words are the special ones. These are Thud's sentences. Wisdom keeps us safe. Anger is bad for health. Bravery should be rewarded. But the others were not sure which were the special words. These are the special words. Look at them carefully. Can you tell what makes them special? The words wisdom, anger, and bravery refer to things that we think or feel. Unlike other nouns we have learnt about so far, these words tell us about things we cannot see, feel, hear, taste, or smell. They are not definite things. These words are about some feeling or emotion or quality that we can think of in our mind or feel within. Such words are called abstract nouns. So, beta, you have seen this video. Now, today we will learn something new, that is abstract noun. Now, beta, I think it is clear to you from the video that the ideas, thoughts, or the feelings which cannot be seen, heard, touched, smelled, or tasted are called abstract nouns. For example, childhood, love, peace, etc. हम जिन चीजों को देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, उनको टेस्ट नहीं कर सकते, उनको स्मेल नहीं कर सकते, वो क्या होती हैं? हमारी एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स होती हैं. जैसे कि हमारी फीलिंग्स जो होती हैं, जैसे कि हम कभी बहुत उदास हैं तो सॉरो, ठीक है, बहुत खुश हैं हैप्पीनेस, ये सब हमारी क्या होती हैं? दीज आर एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स. नाउ हेयर इन दिस एक्सरसाइज वी हैव टू फिल विद द एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स ऑफ द वर्ड्स गिवन इन ब्रैकेट्स. ब्रैकेट में हमें जो वर्ड्स दिए हैं उसको हमने एब्स्ट्रैक्ट नाउन में चेंज करके लिखना है. नाउ नंबर वन, डैश इज द बेस्ट पॉलिसी. नाउ वी हैव टू चेंज द वर्ड ऑनेस्ट इनटू एब्स्ट्रैक्ट नाउन. तो ये क्या बन जाएगा? ऑनेस्ट का क्या बनेगा बेटा? इट विल बी ऑनेस्टी. वेरी गुड. ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. लाइक दिस यू हैव टू डू द रेस्ट ऑफ द सेंटेंसेस योरसेल्फ.
Now see children, when we join two nouns together to form another noun, it is called a compound noun. For example, ये देखो आप, rain plus coat becomes raincoat, pan plus cake becomes pancake, ear plus ring is earring, snow and man is snowman, cat and fish becomes catfish. Now children, here are two bubbles, bubble A and bubble B. You have to join the nouns from bubble A to that of bubble B to get a compound noun. For example, snow plus flakes, it becomes snowflakes. Mile plus stones becomes milestones. And so on. इसी तरह से बेटा आपने बाकी अपने आप से ट्राई करनी है. Now बेटा, this is material noun. Material nouns are the names of substances or materials that can be seen or touched and are ingredients for making things. जो material nouns क्या होते हैं, वो ऐसा एक मटेरियल होता है, ऐसी एक चीज होती है जिससे हम कोई दूसरी चीज को बनाते हैं. जिस चीज से हम बनाते हैं, जैसे कि वुड, वुड से हम क्या बनाते हैं, फर्नीचर. ये देखो, ये पिक्चर में चेयर है ना, चेयर किससे बनी है, इट इज मेड अप ऑफ वुड. तो वुड इसमें क्या है, वुड है इसमें मटेरियल नाउन. सो इसी तरह से देखो बेटा, बुक, बुक किस चीज से बनी है, पेपर से. तो पेपर इज अ मटेरियल नाउन. एंड बैग देखो, इसमें पर्स है ना, पर्स, पर्स इज मेड अप ऑफ लेदर, लेदर इसमें क्या है, मटेरियल नाउन. इसी तरह से बेटा मम्मा घर में क्या बनाती है, कर्ड बनाती है ना, कर्ड किससे बनता है, मिल्क, मिल्क क्या है, मटेरियल नाउन, है ना. इसी तरह बेटा आप अपने घर में आज देखना क्या क्या चीज आपको लग रही है कि कोई मटेरियल, किस मटेरियल से क्या चीज बनी है. तो आप ये सब कलेक्ट करके चीजें जो है देख देख के अपनी नोटबुक में लिखेंगे, ठीक है. हेयर इन दिस वर्कशीट यू हैव टू फिल मटेरियल नाउन्स. फॉर एग्जाम्पल, नंबर वन, इन लंडन मोस्ट ऑफ द हाउसेज आर मेड ऑफ, किस चीज से बनते हैं लंडन में, वुड. वेरी गुड. Now number two, food without dash is completely tasteless. Kya aega batte yaha? Salt. Very nice. Now like this you will be completing this worksheet at your own. Now beta, it's collective noun. Collective nouns are the words used to describe a specific group. Jab hum ek specific, ek particular koi group hota hai, उसमें ग्रुप में बहुत सारी चीजें एक साथ एक जैसी होती हैं, उस ग्रुप को हम एक नाम दे देते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, कलेक्टिव नाउन. फॉर एग्जाम्पल, ये देखो बेटा पिक्चर में, डैश ऑफ सिंगर्स, कॉयर ऑफ सिंगर्स. कॉयर क्या है, सिंगर्स का एक ग्रुप है ना, उस ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, कॉयर. कॉयर क्या हो गया इसमें, कलेक्टिव नाउन. अ ब्रूड ऑफ चिक्स, ये देखो चिक्स है ना, इकट्ठे कितने सारे चिक्स हैं, इनको इकट्ठे ग्रुप को क्या बोलते हैं, इनके ग्रुप को बोलते हैं ब्रूड. ब्रूड इसमें क्या है, कलेक्टिव नाउन. नेक्स्ट इज अ क्लास ऑफ प्यूपिल्स, ये बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, प्यूपिल्स हैं, इनकी पूरे इन ग्रुप को क्या बोलेंगे, क्लास, क्लास ऑफ प्यूपिल्स. आप भी क्लास में बैठते हो ना, स्टूडेंट्स, क्लास ऑफ स्टूडेंट्स होता है ना, यस. एंड नाउ इज अ बैंड ऑफ म्यूजिशियंस, म्यूजिशियंस का ग्रुप है, उसको क्या बोलते हैं हम, बैंड. बैंड क्या है हमारा, कलेक्टिव नाउन, ठीक है. नाउ बेटा सी, हेयर इज दिस वर्कशीट, यू हैव टू राइट द कलेक्टिव नाउन्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स. नंबर वन, एन एंग्री डैश ऑफ पीपल गैदर्ड आउटसाइड द गेट ऑफ द मिनिस्टर. यहां पे क्या आएगा कलेक्टिव नाउन, क्या फिल करेंगे हम, मॉब. वेरी गुड. एन एंग्री मॉब ऑफ पीपल.
Number two, the dash of sailors were ready to sail. क्या आएगा बेटा यहाँ पे? Crew. Very good. Crew of sailors. Like this, you will be completing the worksheet. Now see बेटा, here are the countable and uncountable nouns. The nouns that can be counted are called countable nouns. जिनको हम count कर सकते हैं, जिन nouns को, उनको हम क्या बोलते हैं? Countable nouns. For example, picture में देखिए बेटा, eggs. Eggs हम count कर सकते हैं ना? We can count them. So, they are countable nouns. And bananas, bananas भी हम count करते हैं. तो, they are countable nouns. Olives, olives भी हम count कर सकते हैं. Burgers count कर सकते हैं. Apples, tomatoes, इन सब को हम count कर सकते हैं. ये सब क्या हो गए? Countable nouns. Very good. And the nouns that cannot be counted are called uncountable nouns. जिन nouns को हम count नहीं कर सकते, उनको हम क्या बोलते हैं? Uncountable nouns. जैसे कि picture में देखो बेटा, for example, milk. And now comes singular and plural nouns. Singular means one and plural means more than one. ये तो बेटा नाम से ही पता चल रहा है आपको. अगर कोई चीज एक है तो वो क्या हो जाएगी? सिंगुलर नाउन. अगर एक से ज्यादा होंगी तो वो क्या हो जाएंगी? प्लूरल नाउन्स. ठीक है, जनरली वी चेंज द सिंगुलर नाउन्स इनटू प्लूरल बाय एडिंग एस और ई एस. अधिकतर हम नाउन को सिंगुलर से प्लूरल में कैसे चेंज करते हैं? एस लगा देते हैं या फिर ई एस लगा देते. बट सम प्लूरल्स आर इररेगुलर, लाइक गूज. Goose will change into geese. कुछ irregular plurals हमारे होते हैं जिसको कि हम s या es लगा के change नहीं कर सकते. जैसे कि goose को हम change करेंगे plural में तो geese बन जाएगा. Sheep remains sheep in plural. Sheep को हम plural में भी sheep ही बोलते हैं. Child का क्या बन जाता है? Children. ठीक है, इसी तरह से हम और करेंगे. Got it बेटा? Now, अब आप ध्यान से देखो बेटा, man changes into men. ये देखो picture में, man को change करके plural में क्या लिखा है? Men. Woman, woman. Tooth, teeth. अगर single है तो tooth है, अगर एक से ज्यादा है तो teeth. Child, children. Foot, feet. And so on. ऐसे बहुत से plural nouns मिल. Now children, hurry up, tell me one thing. Material nouns are the names of substances. ठीक है, material nouns जो हैं, चीजों के नाम हैं. ठीक है ना? Now, do you want materialistic things to make you happy? Or you feel happy with small things in life? आप materialistic चीजों से खुश होंगे या फिर छोटी-छोटी सी खुशियों से, छोटी-छोटी सी चीजों से खुश होते हो लाइफ में? Answer me in the next video. ओके, यस. नाउ स्टूडेंट्स, यू हैव टू कंप्लीट द वर्कशीट्स ऑफ दिस क्लास इन योर नोटबुक्स. जो मैंने अभी आपको वर्कशीट्स करवाई हैं, वो आपने अपने पेरेंट्स के साथ बैठ के उनकी भी हेल्प लेनी है और आपने कंप्लीट करनी है वर्कशीट्स अपनी नोटबुक्स में. एंड नाउ डोंट गो आउटसाइड, स्टे होम, स्टे सेफ. बाय.